नमस्कार बच्चों। आज मैं आपको युवक भारती पुस्तक के कक्षा 12वीं के 12वें अध्याय लोकगीत के कविता के अर्थ समझा रही हूँ। तो ये है लोकगीत कविता का अर्थ। पहले इसका परिचय दे देती हूँ। काव्य का एक प्रकार लोकगीत भी है। लोकगीत की रचना पद, दोहा, चौपाई जैसे छंदों में की जाती है। लोकगीत त्योहारों में बहुत ही खुशी से मनाई जाती है। इसमें गेयता तत्व प्रमुख होता है, यानी इसमें गाना अच्छे से गाते हैं। कजरी, सोहर, चैती, बन्ना बन्नी लोकगीतों के विभिन्न प्रकार हैं। लोकगीतों की भाषा में ग्रामीण जनजीवन का स्पर्श रहता है। यह परंपरा द्वारा अगली पीढ़ी तक पहुंच जाते हैं। तो ये है लोकगीत के अर्थ। आइल बसंत के फूल रे सुनू रे साखिया, सरसों सरसाइल अलसी अलसाइल, धरती हरसाइल, कली कली मुस्काइल बिन बन के फूल रे सुनू रे सखिया। आइल अर्थ, नायिका अपनी सखी से कह रही है कि सुन सखी, बसंत ऋतु आ गई है। हर तरफ फूल महकने लगे हैं। बसंत के आने से सरसों फूल गई है, अलसी अलसने लगी है और पूरी धरती मानो हरियाली की चादर ओढ़कर खिल उठी है। कली कली फूल बनकर मुस्कुराने लगी है। सुन रे सखी, बसंत ऋतु आ गई है। इस ऋतु के आने से खेत और वन सब हरे भरे हो गए हैं, जिसके कारण तन मन भी प्रसन्न हो गए हैं। इंद्रधनुष के विभिन्न रंगों के समान भांति भांति के रंग बिरंगे फूल खिले हैं। सुन सखी, बसंत ऋतु आ गई है। काजल लगी कजरारी आंखों में सपने मुस्कुराने लगे हैं और कंठ से मीठे गीत फूट जाने लगे हैं। बाग बगीचों में बाहर आने के साथ ही यौवन अंगड़ाइयां लेने लगा है। सुन सखी, बसंत ऋतु आ गई है। दूसरा, अखिया कजराइल सपना मुस्काइल, कंठ राग भराइल बगिया फूलल, यौवन फूल रे सुन रे सखी आइल। काजल लगी कजरारी आंखों में सपने मुस्कुराने लगे हैं और कंठ से मीठे गीत फूटने लगे हैं। बाग बगीचों में बाहर के आने के साथ ही यौवन अंगड़ाइयां लेने लगा है। सुन सखी, बसंत ऋतु आ गई है। दूसरा, बहे मस्त बयार झरझर झरे प्यार, रंग गाइल तार तार हर मनवा गुलाब के फूल रे सुन रे सखिया आइल। बगिया मुस्काइल कली कली चटकाइल भौरा दल दौड़ी दौड़ी आइल। गौरैया के माथे करिया फूल रे सुन रे सखी आइल। मधुर अर्थ, मधुर मस्त बयार चल रही है, मानो प्यार बरसाकर हृदय का तार तार रंगने लगी है। हर व्यक्ति का मन गुलाब की तरह खिल रहा है। सुन सखी, बसंत ऋतु आ गई है। बाग बगीचे हरे भरे हो गए हैं, कलियां खिलने लगी हैं, भौरों के दल प्रसन्न होकर फूलों पर मंडराने लगे हैं। गौरैया भी माथे पर फूल सजाकर इतराने लगी है। सुन सखी, बसंत ऋतु आ गई है। सखी, ऐसे मनभावन ऋतु में तीसरा, माफ कीजिए, तीसरा, आंखें चुभे कचरा काट भय सेजरा, आंसू भीगे आंचरा, पिया बो गए बबूल के फूल रे सुन रे सखी आइल।
सावन आई गए मन भावन, बदरा घिर घिर आवयो ना, बदरा गरजे बिजुरी चमके, पवन चलती पुरवैया ना। सावन। सखी। अर्थ। सखी, ऐसी मन भावन ऋतु में पिया मेरे पास नहीं है। प्रिया के वियोग पिया मेरे पास नहीं है। माफ कीजिए। सखी, ऐसे मनभावन ऋतु में मेरे पिया मेरे पास नहीं है। प्रिय के वियोग में आंखों में लगा काजल भी चुभ रहा है। अच्छा नहीं लग रहा है। सेज मानो कांटों से भर गई है, आंसुओं की झड़ी लगी है। ये सभी मनमोहक दृश्य बबूल के कांटों की समान लग रहे हैं। पर सखी, वसंत ऋतु फिर भी आ गई है, फूलों की महक लेकर। सावन आए गए, जगमग जगमग जुगनू डोले, सबके जेरा लुभावने ना। सावन। लता बेल सब फूलन लागी, महकी डरिया डरिया ना। सावन। उमंगी भरे सरिता सर उमड़े, हमरो जियरा सर से ना। सावन। शंकर कहे बैगी चलो सजनी, बंसिया श्याम बजावे ना। सावन। अर्थ। मन भावन सावन आ गया है, बादल गिर गिर कर आने लगे हैं, बादल गरज रहे हैं, बिजली चमक रही है और पुरवाई चल रही है। सावन आ गया है। मेघ रिमझिम करके बरस रहे हैं और धरती को नहला रहे हैं। सावन आ गया है। दादुर, मोर और पपीहे बोल रहे हैं और मेरे हृदय को प्रफुल्लित कर रहे हैं। सावन आ गया है। अंधियारी रात में जुगनू जगमग जगमग करते हुए इधर से उधर डोल रहे हैं और सबका मन लुभा रहे हैं। सावन आ गया है। लता और बेल सब फूलने लगी है, डाल डाल महक उठी है। सावन आ गया है। सभी सरोवर और सरिताएं जल से उभर कर उमड़ रही हैं। सभी मनुष्यों के हृदय आनंदित हो रहे हैं। कवि शंकर कह रहा है, प्रिय शीघ्र चलो, श्याम बांसुरी बजा रहे हैं। सावन आ गया है। बच्चों, ये थी इस लोकगीत का अर्थ। हम प्रश्नोत्तर अगले वीडियो में करेंगे। नमस्कार।